आज सुबह का आगाज इस खूबसूरत बारिश से हुआ जैसे आसमान से मोती गिर रहे हों। शाम ढलते ढलते तेज बारिश ने पूरे बाग को अपने रंग में रंग दिया और बारिश के बाद आम के बाग की सब्जकारी एक नई ताजगी का एहसास देती हैं। लेकिन इस खूबसूरत मंजर के साथ एक मसला भी आ गया। सिग्नल ने साथ छोड़ दिया। दुकान पर बोतलों का नया स्टॉक आ गया। बोतलों का रेपर काट के फ्रिज में लगाई ताकि ठंडी ठंडी मिले। और ये है दुकान का महंगा आइटम, छोटी इलायची। हर दफ़ा चेक करनी ज़रूरी है क्योंकि असली खुशबू तो इन्हीं में ही छुपी हुई है। और दिन का सबसे प्यारा लम्हा, एक छोटा बच्चा अपनी स्कूल छुट्टी के बाद अपनी भैंस के लिए घास काट रहा है। इस प्यारे लम्हे के लिए एक लाइक तो बनता है।